गुड मॉर्निंग स्टूडेंट ऑफ क्लास थ्री, हाउ आर यू? आई होप स्टूडेंट यू ऑल आर फिट एंड हेल्दी। सो स्टूडेंट, टुडे डेट इज 29/10/2020। आई एम टीचिंग यू चैप्टर नंबर 17। नेम ऑफ द चैप्टर इज द अर्थ एंड स्काई। सो चैप्टर नंबर 17, द अर्थ एंड स्काई। सो स्टूडेंट, टेक आउट योर बुक, ओपन पेज नंबर 90। पेज नंबर 90, टेक वन रफ कॉपी आल्सो सो दैट यू कैन नोट डाउन द इंपॉर्टेंट पॉइंट्स फ्रॉम द बोर्ड। इन दिस वे यू कैन अंडरस्टैंड द थिंग्स इन वेरी सिंपल वे। सो स्टूडेंट, लेट डू लिटिल रिकैप्चुलेशन व्हाट वी हैव डन इन आवर प्रीवियस वीडियो। सो स्टूडेंट, इन आवर प्रीवियस वीडियो वी डिस्कस अबाउट our planet that is known as Earth, and there are 8 planets, but the Earth is the only special planet. And why we say it as a special planet? Because life is possible on this planet, that is our planet Earth. In other planet life is not possible. So what are the condition necessary for the life that all are present on this planet? So, and maximum part, and we are living on the surface of the earth. Student, we are living on the surface of the earth. So, as I have already explained you that the surface of the earth is not same, it has different physical division. Maximum part of the earth surface is covered with the water. 72% is water, and rest of the portion is also not plain. It has different physical divisions. Like you will see plain, it is also shown in the picture also. You will see plains, hills, plain, hills, mountains, desert, plain, hills, mountain, desert, plateau, and water bodies. And different water bodies like oceans, sea, river, lake, ponds. So these are the water bodies where the water is present. So detailed discussion of all these things we have already done in our previous video. After that we discussed that
द अर्थ इज सराउंडेड बाय ए, अर्थ के चारों तरफ क्या है, एयर है. सो द अर्थ इज सराउंडेड बाय लेयर ऑफ एयर एंड दिस इज कॉल्ड एटमोस्फियर. दिस इज कॉल्ड स्टूडेंट एटमोस्फियर. ओके, सो सी स्टूडेंट, एंड आफ्टर दैट वी डिस्कस द डिस्टेंस ऑफ ए आवर प्लैनेट अर्थ फ्रॉम द सन. इट इज एट द राइट डिस्टेंस. इफ इट इफ द अर्थ इज वेरी क्लोज टू द सन देन यू नो दैट स्टूडेंट ड्यू टू द हीट ऑफ द सन लाइफ इज नॉट पॉसिबल. ठीक है, अगर इफ द अर्थ इज वेरी क्लोज टू द सन देन व्हाट हैपेंस, ऑल प्लांट्स एंड एनिमल लाइफ दे विल ऑल डाई. सो लाइफ इज नॉट पॉसिबल. एंड एट द सेम टाइम स्टूडेंट, इफ द अर्थ इज वेरी फार अवे फ्रॉम द सन देन ऑल्सो लाइफ इज नॉट पॉसिबल, बिकॉज वेन वी आर टॉकिंग अबाउट द लिविंग थिंग्स इट इज डिवाइडेड इन टू प्लांट्स एनिमल्स एंड ह्यूमन बींग्स. सो स्टूडेंट देन व्हाट्स हैपन, वी नो दैट plants are the only producer and we are directly or indirectly depends upon the plant for our food because our body is also like a machine but it is a living machine and we also need food because food gives us energy to perform various types of activities which we do in our day-to-day life. So that is the reason the distance of earth from the sun is right distance. Due to this, life is possible on this planet. Next, we discuss about the solar system. So, under this, we discuss the family of a sun is called solar system, and it is made up of 8 planets and their moons, or you can say natural satellites of the planet. For example, moon is the natural satellite of our planet, that is Earth. Okay, then we discuss about the star. So what is a star? What is sun? Sun is the star. It is made of burning gases which burn all the time and it gives us light and heat. So many times small kids ask that, sir, is there are other stars are also in the universe? So student, answer is yes. There are millions of stars present in our universe, but they are so far away from our planet Earth that their light does not reach on the surface of the Earth. They are very, very far away from our planet Earth.
That is the reason at the night time when the sky is clear, we see lot of stars twinkling in the sky, and that light is of the stars. And after that, student, we discuss what things are possible, how the light of the sun is very important for us, because plants are only the producers and sunlight helps the plants to prepare their food. So, student, water cycle, the process of water cycle totally depends upon the sunlight, and it is a continuous process. Water cycle is a continuous process. Is it clear? If there is no water cycle, then no life is possible on our planet Earth. Because when water evaporates and goes up and form the clouds, again it come back to the ground in the form of a rain. And that is a very important, because this rain water give life to the plants. Okay. So that is the reason sunlight is very important. And third is, you are getting the sunlight free of cost. You are not paying any money for that. Sun gives you a natural light and heat. Is it clear? So these things we discuss, and after that, how much time is taken by the sunlight to come on the surface of the earth? That is 8 minutes. It is given in Did You Know in your book. Then, student, we discuss the properties of planets. Planets do not have their own light. Is it clear? So, planets do not have their own light and heat. So, from where they are getting the light and heat? Student, planets getting their light and heat from the sun. Now, the question arises, how? So, beta, answer is, because all these planets are taking round of the sun. And this movement of planet is known as revolution. Is it clear? This movement of planet around the sun is known as revolution. Okay? So, student, and after that, we discuss the position of the planet from the sun. So, it is very important for us that we know what is the position of our planet Earth from the sun. So, its position is third. Then, student, we discuss about moon. We discuss about moon. So, moon is also known as the Earth's closest neighbor. And moon is the natural satellite of the Earth. In the same manner in which manner the Earth is revolving, moving around the sun. So, moon is moving around the Earth. Is it clear? So, moon is moving around the Earth. And what type of a surface you find on the moon? It is very dry and barren. Means, there is no air and water present
ऑन द मून, ठीक है, जब एयर ही नहीं है, वाटर भी नहीं है, तो वहां क्या है, ड्राई है, ठीक है। इट हैज नो लाइट ऑफ इट्स ओन, इन द सेम मैनर ऑल द प्लैनेट्स विच आई हैव ऑलरेडी डिस्कस विद यू, द प्लैनेट्स डू नॉट हैव देयर ओन लाइट, हाँ, दे गेट द लाइट फ्रॉम द लाइट एंड इवन यू कैन से हीट ऑल्सो, दे गेट लाइट एंड हीट बिकॉज दे आर टेकिंग राउंड ऑफ द सन। सो इन द सेम मैनर मून, नेचुरल सैटेलाइट ऑफ अर्थ, इट ऑल्सो नॉट हैव इट्स ओन लाइट। सो नाउ द क्वेश्चन अराइजेस स्टूडेंट, फ्रॉम वेयर द मून इज गेटिंग द लाइट? सो बिकॉज व्हेन यू सी मून इन द स्काई, तो आपको लाइट दिखती है ना, सो फ्रॉम वेयर ही इज गेटिंग द लाइट? सो that is the light of the sun which is reflect by the moon, is it clear? That we have already discussed in yesterday video also, what is opaque object, the object which do not allow light to pass through them, that is known as opaque object. Okay, now let's discuss why does the moon seems to change its shape? Why does the moon Why does the moon seems to change its shape? So this is a big question. Now see student, first of all I explain, see we see different phases of moon, means when you observe, for example daily you see the sun, so you see the full sun daily in the morning, this is a, you see this type of a circular shape, round shape of the sun, but at the same time student we see different phases of the moon. Sometime we see this type of shape of the moon, we also say it is full moon, okay, sometime you see this type of a shape, so we see different phases of the moon, ठीक है, जैसे आपको सन है, सन की आपको डेली एक ही जैसी शेप देखने को मिलती है, राउंड शेप है, इज इट क्लियर, बट मून की फुल शेप आपको डेली देखने को नहीं मिलती है, ठीक है, कभी मून बिग हो जाता है, फिर स्मॉलर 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 स्मॉलर, और वंस अपॉन ए टाइम कम जब आप देखते हो स्काई में वेयर इज द मून, यू आर अनएबल टू सी द मून, आपको दिखता ही नहीं है, ऐसा होता है, ठीक है, ऐसा होता है ना कि
आप एक टाइम ऐसा भी आता है कभी आपको मून स्मॉल स्मॉल इन इन दिस फेजेस डिफरेंट फेजेस ऑफ मून यू आर एबल टू सी इन द स्काई एंड आफ्टर सम टाइम यू ऑब्जर्व दैट स्मॉल किड्स दे फाइंड वेयर इज द मून दे आस्क टू द पेरेंट्स अरे आज मून नहीं निकला है बिकॉज दे सी द स्टार इन द मॉर्निंग दे सी द सन बट डेली दे आर सीइंग द डिफरेंट फेजेस ऑफ द मून बट one day will come when they will not see moon in the sky so student what is the reason for that reason is very simple I explain you this thing with the help of a diagram then you will understand it very fast quickly you will understand the why the moon has different shapes और वाई वी सी डिफरेंट फेजेस ऑफ द मून See, first of all, let talk about Earth and Sun. Then I will explain you the different shapes of Moon, so you can understand very easily. Okay? See, for example, For example, this is sun. And for example, this is your planet Earth. Okay? So, student, see, we know that the Earth is also rotating on its axis. आपने लट्टू देखा है? उसमें एक किल नेल लगी रहती है. जब आप उसे जमीन में चलाते हो तो वो अपने एक्सिस पे ऐसे गोल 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 घूमता है ना इन द सेम मैनर अर्थ इज आल्सो रोटेटिंग जो अर्थ इसका राउंड लेती है इस मूवमेंट को रिवॉल्यूशन बोलते हैं एंड अर्थ इज रोटेटिंग ऑन इट्स एक्सिस अपनी उस पर रोटेट कर रही है एक्सिस पे उसे हम लोग रोटेशन बोलते हैं इज इट क्लियर सो व्हाट्स हैपन सी दिस पोर्शन ऑफ द अर्थ See, see this portion of the earth. This portion is in front of the sunlight. So, here what is day? And this portion is behind the sunlight. तो यहां पे क्या होगी? Night होगी. ठीक है? वी से जनरली हम लोग ऐसे पढ़ते हैं कि सन राइजेज इन द ईस्ट एंड इट सेट इन द वेस्ट ऐसा कुछ नहीं होता है ये मूवमेंट है किसकी अर्थ की ठीक है इन 24 आवर वन डे में कितने आवर्स होते हैं 24 वन डे इक्वल टू 24 आवर्स आवर्स को शॉर्टकट में HRS भी लिख सकते हो ठीक है 24 आवर्स होते हैं इट मीन्स अर्थ टेक वन राउंड ऑफ इट्स एक्सिस सोचो अर्थ कितनी बड़ी है जैसे आपको बोला जाए आप एक राउंड लो तो ऐसे अगर मैं एक राउंड लेता हूं तो मुझे कितना लेस देन सेकेंड लगा होगा अपनी बॉडी अपने राउंड लेने का एक्सिस का इन द सेम मैनर व्हेन अर्थ इज रोटेटिंग ऑन इट्स एक्सिस तो उसे एक राउंड में कितना टाइम लग जाता है 24 आवर्स दैट इज द रीजन वन डे इक्वल टू 24 आवर सी So, this portion of the earth, ये sunlight के सामने है तो यहां day हुआ और the portion which is back, वहां क्या हो गई night हो गई इसी तरह day और night होते हैं आगे बात समझ में In this manner, day and night are formed because earth is revolving around the sun, sun के चारों ओर घूमते घूमते वो अपने axis पे भी घूम रही है तो sun के
सामने जो उसका पोर्शन होता है, क्योंकि वो वन डे 24 आवर्स में वन राउंड लेती है अपना ऑन इट्स एक्सिस. सो द पोर्शन विच इज इन फ्रंट ऑफ द सन दैट इज डे एंड द पोर्शन विच इज बिहाइंड दैट इज नाइट. आप इसको एक एग्जाम्पल से भी कर सकते हो. घर में टॉर्च होगी ना, आप सबके घर में बॉल होगी, आप लोग छोटे बच्चे हो, बॉल से खेलते हो, फुटबॉल है, कोई बड़ी बॉल है, ठीक है. यू कैप्ट द बॉल, अब उस पर टॉर्च लगाना, तो बॉल का जो फ्रंट पोर्शन होगा उस पर लाइट जाएगी, बैक वाले पोर्शन पे लाइट नहीं जाएगी. इन द सेम मैनर हियर इट ऑल्सो हैपन्स, द पोर्शन विच इज फ्रंट ऑफ द सनलाइट इट रिसीव लाइट सो डे एंड द पोर्शन विच डज नॉट रिसीव लाइट दैट इज नाइट. नाउ लेट अंडरस्टैंड द डिफरेंट फेजेस ऑफ द मून. सी दिस इज योर सन, दिस इज अर्थ, एंड दिस इज योर मून. सी सी द पोजिशन, दिस इज सन, ओके. एंड आई एक्सप्लेन यू अर्लियर ऑल्सो दैट ऑल द प्लैनेट्स रिवॉल्व, ठीक है, राउंड लेते हैं, किसका, सन का लेते हैं. ऑल द प्लैनेट रिवॉल्व, जो प्लैनेट्स की मूवमेंट होती है उसको रिवॉल्यूशन बोलते हैं. द ऑल द प्लैनेट्स मूव अराउंड द सन, बट हियर वॉट इज अ मून, मून इज ए नेचुरल सैटेलाइट ऑफ अर्थ. अब ये प्लैनेट्स का रोल क्या है, दे रिवॉल्व अराउंड द सन. नाउ मून इज अ नेचुरल सैटेलाइट ऑफ अर्थ, सो मून इज अ टेकिंग राउंड ऑफ द अर्थ. अब मून किसका राउंड ले रहा है, अर्थ का राउंड ले रहा है. आ रही है बात समझ में, द मून इज टेकिंग राउंड ऑफ द अर्थ एंड इट इज ऑल्सो स्मॉल इन साइज. अर्थ से इसका साइज क्या है, स्मॉल है. सो स्टूडेंट, जब मून की ये पोजीशन रहेगी देन इट मींस यहां से सनलाइट आ रही है, सनलाइट है. व्हेन द मून इज इन दिस पोजीशन तो दिस लाइट आल्सो फॉल्स ऑन द मून, एंड क्योंकि ये अर्थ और सन के बिटवीन है, इट इज बिटवीन सन एंड अर्थ. नाउ व्हेन दिस पोजीशन कम्स देन व्हाट्स हैपन, इट गेट मैक्सिमम लाइट ऑफ द सन, तब हम लोग उसको क्या बोलते हैं, फुल मून. क्या बोलते हैं, तब हमें मून पूरा दिखता है. बट सी स्टूडेंट, जैसे अब ये अर्थ का रोटेशन, अर्थ की रोट कर रहा है, रिवोल्यूशन अर्थ के चारों ओर मूव कर रहा है, तो अब इसकी पोजीशंस एंगल्स क्या है, चेंज होते रहते हैं, ठीक है, क्योंकि इसकी भी तो मूवमेंट हो रही है. इट इज टेकिंग राउंड ऑफ द अर्थ. सिंपल एग्जांपल है कि जैसे टॉर्च मारोगे, इसके फ्रंट पोर्शन पे लाइट होगी और बैक पोर्शन पे लाइट नहीं होगी. तो जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड, जब तक मून की ये पोजीशन होगी यहां, क्योंकि सनलाइट इधर भी जा रही है, इधर भी सनलाइट जा रही है, ठीक है, तो जब ये मूव कर रहा है, सो अब हियर फुल मून पे पूरी लाइट जा रही है, यहां पे पूरी लाइट जा रही है मून पे, इसलिए वी आर एबल टू सी द फुल मून. और जैसे जैसे इसकी मूवमेंट होती रहती है तो लाइट क्या है, इस पे फुल नहीं जाती है. दैट इज द रीजन वी सी डिफरेंट शेप्स ऑफ द मून. यू आर अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम सेइंग, क्योंकि इसकी भी मूवमेंट हो रही है अर्थ के चारों. एक समय आपको मैंने बोला ना, वंस अपॉन ए टाइम कम, जब आप बोलते हो कि मून है ही नहीं आज. सो व्हाट हैपेंड दैट, अब जब मून इज टेकिंग राउंड ऑफ द अर्थ तो एंड मून इज स्मॉल इन साइज देन द अर्थ, जब ये अर्थ के बैक में चला जाएगा तो इसके ऊपर सन की लाइट तो जाएगी ही नहीं.
इज इट क्लियर? यू आर अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम एक्सप्लेनिंग? अब जैसे ऐसे मूवमेंट कर रहा करते करते एक टाइम आएगा कि ये अर्थ के बैक पे हो जाएगा, ठीक है। जैसे अभी अर्थ का इसीलिए मैंने एग्जांपल दिया था कि अर्थ के फ्रंट में लाइट जाती है, दैट पोर्शन इज नोन एज डे, एंड इन विच पोर्शन डज नॉट रिसीव लाइट, दैट इज नोन एज डार्क पोर्शन एंड इट इज नोन एज नाइट। इन द सेम मैनर मून इज ऑल्सो टेकिंग राउंड ऑफ द अर्थ। सो जब तक ये इस पोजिशन में होगा, फ्रंट की ओर से जा रहा है, तो यहाँ पे इसे मैक्सिमम लाइट मिल रही है, देन द वी से फुल मून। आफ्टर दैट इट मूव इन दिस, इट इज नॉट गेटिंग द फुल लाइट ऑफ द सन, सो यू आर एबल टू सी डिफरेंट शेप्स ऑफ द मून। एंड व्हेन इट इज बिहाइंड द अर्थ, देन इट इज नॉट गेटिंग एनी लाइट ऑफ द सन, सो एट दैट टाइम मून इज नॉट विजिबल इन द स्काई। ओके, थैंक यू स्टूडेंट।